देखो, ये है मेरा पोल्ट्री फार्म। यहाँ हम हजारों छोटे छोटे चिक्स को बहुत प्यार और केयर से पालते हैं। ये देखो कैसे मजे से अपना भोजन और पानी पी रहे हैं, एकदम खुश। इनकी अच्छी ग्रोथ और हेल्थ के लिए हम इन्हें कुछ स्पेशल सप्लीमेंट्स भी देते हैं, जैसे ये है प्री लिव लिवर टॉनिक और क्लीन टैब पानी साफ करने के लिए। और हाँ, हर एक चिक का रिकॉर्ड हम प्रॉपर मेंटेन करते हैं ताकि सब कुछ ठीक रहे और कोई प्रॉब्लम ना आए।